बहुत दिन हो चुके थे, टायर यूज़ कर रहा था मैं, ट्यूब टायर वाले। उसकी वजह से मेरी रिंग जो बेंड थी, हर्सुल जो गया था मैं, उसकी वजह से वो बेंड हो गई थी, इसलिए मैंने ट्यूब टायर डाला था। और अभी टायर लाया था नए, तो इसलिए भी फिटिंग करने के लिए आया था वो ये शॉप पर, अपने गैरेज के पास में ही है। पीछे का टायर लगभग हो ही गया है और अभी आगे का खोलेंगे फिटिंग के लिए। ये मैंने टाइम लैप्स में वीडियो शूट की है, पीछे का फिटिंग कर रहे टायर। और अभी आगे का खोल रहे हैं। दोनों ही टायर मैंने जेके के लिया, वो 3 साल की गारंटी वारंटी है और 3,000 रुपये में पड़े मेरे को। साथ में 2 वॉल भी आए थे उनके। इसके जो वॉल होते हैं ना, एयर के ट्यूबलेस वॉल, वो भी आए थे। इसने सर्विस बहुत बढ़िया दी है मेरे को, रिंग अच्छे से साफ की, पेपर वगैरह मार के। बहुत टाइम लगाया उसने, पर काम प्रॉपर किया। दूसरे शॉप वाले बस टायर अटका कर एयर मार कर दे देते हैं, और ये भाई का काम अपने को बहुत पसंद आया, इसलिए मैंने वीडियो शूट की। पहली रिंग उसने किया, मेरे को पसंद आई, इसलिए मैंने दूसरी रिंग का काम करते हुए मैंने उनकी वीडियो बना ली। ये आगे का टायर है। सब शॉप के ऊपर पहले पानी मार कर टायर अटकाते हैं, ये भाई ने ऑयल मार कर अटकाया, जिसकी वजह से एकदम प्रॉपर फिटिंग हो गया टायर रिंग को। ये फाइनल लुक अपने बाइक का नए टायर के साथ में। हाइट बढ़ गई है पहले से गाड़ी की, टायर डालने के बाद में हाइट में बहुत फ़र्क पड़ गया है पहले से। ये पुराने टायर ख़राब हो चुके हैं, यामा का डाला था, और ये इसके अंदर के ट्यूब और वो आगे पीछे का पुराना टायर। ये फाइनल अपनी बेबी को तो पूरा फॉर्मेट होवा दिया मैंने। इसको वॉश करना है, इसको पूरा फॉर्म मार दिया है। अब इसको क्लीन कर लेता हूँ, उसके बाद में पानी मारता हूँ। स्वतःच्या गाडीला लय भारी धुता.